नीचे कीजिए करके इसमें दोनों क्लिप में जब ये करेंगे तो इसे दोनों क्लिप में देखिए कंटिन्यूटी देखा रहा है कि नहीं। जो थर्मोस्टेट कंटिन्यूटी नहीं देखा रहा है तो इसमें लाइन इन होने के बाद आउट सप्लाई नहीं दे रहा है, तो इसी का थर्मोस्टेट का प्रॉब्लम है। इसमें देख रहे हैं कंटिन्यूटी नहीं देखा रहा है, ये थर्मोस्टेट प्रॉब्लम है। थर्मोस्टेट और इसके कैसे ये क्लिप दोनों में कंटिन्यूटी में चेक कीजिए, कंटिन्यूटी नहीं देखा रहा है तो थर्मोस्टेट प्रॉब्लम है सिंगल डोर फ्रिज का। तो ये तरीका से आप थर्मोस्टेट चेक करेंगे तो मालूम चल जाएगा। देखा है ये पुराना वाला में देख सकते हैं कंटिन्यूटी नहीं है। ये नया जो थर्मोस्टेट निकला है इसमें कंटिन्यूटी दिखा रहा है, तो ये नया सही है। कोई भी थर्मोस्टेट अगर सही है तो कंटिन्यूटी देखा है। इसमें हम लोग कूलिंग चैम्बर बैठा है तो का सप्लाई नहीं दे रहा है, नहीं देने की वजह से इसका भी हम लोग थर्मोस्टेट को लगा बैठा रहा है। ये बैठाना एकदम ईजी है। इसको लॉक तो ये कर लीजिए, लॉक हो चुका है।